बहुत कस्टमर्स आते हैं मेरे पास जो पूछते हैं यार बेस्ट ब्रांड कौन सा है वॉशिंग मशीन का। तो मैं आज आपको बताऊंगा बेस्ट ब्रांड कौन सा है वॉशिंग मशीन का। नमस्ते भैया, वेलकम टू अनबॉक्सिंग लैब। मेरा नाम है गिरिराज और मैं आपको बाकायदा रीजनिंग के साथ बताऊंगा कि कौन सा ब्रांड बेस्ट है वॉशिंग मशीन का। सो मेरे हिसाब से जो बेस्ट ब्रांड है वो है एल जी। अब मैं एल जी ही स्पेसिफाइड क्यों बोल रहा हूँ, उसका बहुत बड़ा रीज़न है। ये इकलौती ब्रांड है कि जो आप ये लुक देख रहे हो, जिनके पास पुरानी वॉशिंग मशीन होगी उसका लुक भी सेम होगा। अब इसका लुक सेम क्यों है और इतने सालों से सेम क्यों रहा है, उसका बहुत बड़ा रीज़न ये रहा है कि ब्रांड का कहना है कि जो हमारा प्रोडक्ट है ना उसको डिज़ाइनिंग की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि मैं खुद कोरिया विज़िट किया हूँ, उनके ऑफिस विज़िट किया हूँ और उन्होंने हमसे कुछ सजेशन लिया था। तो हम सारे डिस्ट्रीब्यूटर्स का सजेशन था कि भैया इसकी डिज़ाइन चेंज करो यार, इतने सालों से सेम है, लोग मांगते हैं। बट ब्रांड बोलती है जब हम ऑलरेडी यही लुक में ग्रोथ में हैं